नमस्कार दोस्तों, मैं अक्षर आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब भी करें, क्योंकि हम आपके लिए हिंदू धर्म से जुड़ी बातें, आयुर्वेद से जुड़ी बातें लाते रहते हैं, बताते रहते हैं। दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद बेल वाले बटन पे क्लिक करें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपको मिले। आप सभी का धन्यवाद दोस्तों। तो आइए दोस्तों, जानते हैं ए अक्षर वाले व्यक्ति के स्वभाव के बारे में, करियर के बारे में, गुणों के बारे में और अवगुणों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, और प्यार के बारे में। ए अक्षर वाले व्यक्ति का स्वभाव के बारे में जानते हैं, यानी नेचर के बारे में। जिन लोगों के नाम का पहला अक्षर इंग्लिश अक्षर ए से शुरू होता है, ये जातक स्वभाव से बहुत ज़्यादा भावुक होते हैं, पर ये जल्दी ही आवेश में भी आ जाते हैं। इन लोगों की इच्छा होती है कि घर, परिवार और समाज में सभी सही ढंग से रहे और इनका कहना सभी माने। जब इनकी बात पूरी नहीं हो पाती तो इन्हें बहुत ज़्यादा बुरा लगने लगता है और इसी का कारण ये लोग निराश भी हो सकते हैं दोस्तों, जिन लोगों के नाम का पहला अक्षर इंग्लिश अक्षर ए से शुरू होता है, वो लोग आकर्षण के स्वामी होते हैं। शारीरिक रचना इस तरह से होती है कि लोग इनके तरफ बहुत ज़्यादा जल्दी आकर्षित हो जाते हैं। ए अक्षर वाले व्यक्ति को सुंदरता भी बहुत पसंद होती है और खुद भी गुड लक की श्रेणी में आते हैं। ये लोग स्मार्ट होते हैं, वे काफ़ी मेहनती और धैर्यवान भी होते हैं। इन्हें ज़्यादातर आकर्षण दिखने वाले लोग बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और ये खुद भी आकर्षण के श्रेणी में आ जाते हैं और ये खुद भी आकर्षित दिखना बहुत ज़्यादा पसंद भी करते हैं। इनमें किसी भी परिस्थिति के अनुसार खुद को ढालने की गजब की क्षमता होती है और इनकी पसंद भीड़ से ज़रा अलग हटकर होती है। शिक्षा या फिर करियर के मामले में यह लक्ष्य तक पहुंचने से पहले ही हार मानने वालों में से नहीं होते दोस्तों, और किसी भी काम को अंत तक पहुंचाने की क्षमता और प्रयास इनमें बहुत ज़्यादा कूट कर भरा हुआ होता है। रोमांस के मामले में ये लोग थोड़ा पीछे ही रहते हैं। भावनाओं को जताना इनके लिए ज़्यादा संभव नहीं होता, लेकिन अपने प्यार और रिश्ते को बहुत ज़्यादा महत्व भी देते हैं। घुमा फिरा कर बात करना इनको बिल्कुल पसंद नहीं होता, भले ही सच कितना भी कड़वा हो, लेकिन यह उसे स्वीकार कर लेते हैं। बात चाहे पर्सनल हो या फिर प्रोफेशनल हो, यह खुले तौर पर अपने विचार रखने में विश्वास रखते हैं। हालांकि ये लोग बहुत ही हिम्मती होते हैं, लेकिन फिर भी कुछ परिस्थितियों से बचकर निकलने की कोशिश करना भी इनकी आदत में बेशुमार होता है। कभी कभार ऐसे व्यक्ति आलसी भी हो जाते हैं और इन्हें बात बात पर गुस्सा भी आ जाता है दोस्तों। तो आइए दोस्तों, अब जानते हैं ए अक्षर वाले जातकों का करियर कैसे होता है। पढ़ाई से लेकर अपने करियर तक ये जातक बहुत ही ज़्यादा गंभीर रहते हैं। जिस काम को ठान लेते हैं उस काम को अंत तक करके ही दम भरते हैं। इनको हर चीज़ जीवन में देर से या रुक कर ही मिलती है, लेकिन जब इन नाम के लोगों को सफलता मिलती है तो वो सफलता चरम सीमा पर होती है। इनके जीवन में संघर्ष होता है, लेकिन ये अपने लक्ष्य को हासिल करके ही रहते हैं दोस्तों। ए अक्षर वाले जातकों का प्यार, अगर हम इनके लिए प्यार की बात करें तो ए अक्षर वाले प्यार और रिश्ते को काफ़ी बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा रोमांटिक नहीं होते हैं। प्यार के मामले में ये लोग बहुत ही लकी होते हैं, जितना चाहते हैं उससे कई गुना ज़्यादा पाते हैं। पर प्यार की ओर इनका रुझान थोड़ा कम होता है। पर ये जातक रिश्तों को हद से ज़्यादा ही महत्व देते हैं और जिस रिश्ते से एक बार जुड़ जाते हैं तो कोशिश करते हैं कि उसे अपने जीवन भर निभाने की। ए अक्षर वाले जातकों के गुण, ऐसे लोग ना तो धोखेबाज होते हैं, ना ही धोखेबाजी करना पसंद करते हैं। ऐसे जातकों को धोखेबाजी करने वाले लोगों से सख्त नफरत होती है। अगर एक बार ये किसी से धोखेबंद से अवगत हो जाते हैं तो अपने पूरे जीवन भर उस पर कभी भरोसा नहीं करते हैं। इन्हें पार्टियां और लोगों के साथ बेहद अच्छा लगता है, लेकिन हाँ, इन चीज़ों के कभी ये आदी नहीं होते हैं। मौके की नज़ाकत को समझने वाले और हालात के हिसाब से फैसले लेने के कारण ये हर दिल के अजीज होते हैं। ये अक्षर वाले लोग आपको बता दें कि आप अपने मनचाहे प्यार को पाने की कड़ी चुनौती का सामना कर सकते हैं और आप जितने दिखाई देते हैं उससे कई ज़्यादा अधिक हिम्मत वाले आप होते हैं। हालांकि आप अपने गुणों का बखान नहीं करते, लेकिन आप सबसे अपनी शारीरिक आवश्यकताओं पर ध्यान देते हैं। वैसे तो इन लोगों में जन्म से लेके कई गुण होते हैं। इन गुणों के कारण ये लोग समाज में कुछ खास मुकाम हासिल कर पाते हैं और घर परिवार में भी इन्हें पूरा मान सम्मान मिलता है। ये आमतौर पर हिम्मत नहीं दिखाते हैं, लेकिन ज़रूरत पड़ने पे ये वो भी काम कर सकते हैं जिनकी इनसे कोई उम्मीद भी नहीं की जा सकती। आइए दोस्तों, अब हम आपको इनके एक अवगुण से भी वाकिफ करवाते हैं जो इनके लिए बेहद ही नुकसानदायक हो सकता है। ए नाम वाले अक्षर के जातक में एक अवगुण होता है जो इनकी इमेज को बिगाड़ कर रख देता है और वो अवगुण क्रोधी स्वभाव का होता है।
जी हाँ दोस्तों, बात बात पर गुस्सा करना इनकी आदत सी होती है, तो इनका एक अवगुण इनके सारे गुणों को खत्म कर देता है। तो दोस्तों, ए अक्षर वाले जातकों का स्वभाव, इसे जानकर आप अपने आसपास और स्वयं से जुड़े लोगों की आदतें और स्वभाव भी जान सकते हैं। इससे आपको सामने वाले लोगों को समझने में आसानी होगी। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और जी हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं, बताते रहते हैं।